नमस्कार सज्जनों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पटवार पहाड़ी। और आज फिर मैं हूँ एक विजिट पे। मैं हूँ पुणे में, और पुणे का जो फेमस फोर्ट है एक शनिवार वाड़ा जिसको बोलते हैं, उसी को मैं आज एक्सप्लोर करने वाला हूँ, आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो चलते हैं, अभी पूरा फोर्ट को देखते हैं, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करते हैं और फिर आप लोगों को मैं शेयर करता हूँ। तो चलते हैं अभी फोर्ट की तरफ। सबसे पहले शनिवार वाड़ा के लिए आपको टिकट लेना पड़ता है, वो भी आपको आजकल ऑनलाइन लेना पड़ेगा। एक ऐप डाउनलोड करके उसी टाइम उसका टिकट बनाता है, जिसका फीस है सिर्फ 20 रुपीज़ इंडियन सिटीजन के लिए। तो यहाँ से अभी आपको एंट्री करनी होती है और एंट्री हो जाता है शनिवार वाड़ा के अंदर। और यहाँ पर ये साइन बोर्ड्स पे लिखा हुआ है कि फैमिली के बारे में बता रखा है कि फेस वॉश को, जो फैमिली ट्री ऑफ फेस वॉश। तो फर्स्ट जो थे इनके बालाजी विश्वनाथ, और उसके बाद होते द्वितीय जो पीढ़ी होती है बाजीराव प्रथम। उनके कितने भाई थे? चिमाजी अप्पा, भाऊ भीऊ भाई, अनु भाई, ये थे। उसके बाद बाजीराव प्रथम के जो थे नाना साहेब के आगे विश्वास राव, यशवंत, माधव राव, फिर नारायण राव, फिर मोरेशी तक। और ऐसे बहुत बड़ी ट्री है इसकी, ये है। अभी ये जो शनिवार वाड़ा जो फोर्ट है, इसके बारे में कुछ चीज़ें मैं बता देता हूँ आपको, आपके संज्ञान में डाल देता हूँ आपकी जानकारी के लिए, कि जो ये शनिवार वाड़ा था, ये इसकी नींव मराठा शासक जो छत्रपति साहू जी के जो पेशवा बाजीराव थे, जैसे प्रधान बोलते थे, प्रधानमंत्री टाइप होते थे, उनको इसकी नींव शनिवार को रखी थी 10 जनवरी 1700। ठीक है, इसको रखी, इसलिए इसका नाम शनिवार वाड़ा रखा पड़ा। शनिवार वाड़ा भी एक किले की तरह है, ये बाकी किले की तरह नहीं है, लेकिन बाकी किले से थोड़ा अलग ढंग का है। क्योंकि बाकी किले तो मैंने देखे, जितने भी चेंगढ़ है और लोहागढ़ है, कई बहुत सारे रायगढ़ है, फोर्ट्स यहाँ पे महाराष्ट्र में बहुत सारे फोर्ट्स हैं। लेकिन सिर्फ शहर के बीच में बना हुआ है, इसकी वजह से इसकी बनावट कुछ दूसरे प्रकार की थी। ये थोड़ा रेजिडेंशियल टाइप बनाया था, इसमें पेशवास के निवास स्थान हुआ करते थे। तो जिसका प्लानिंग 7 मंजिला था ये उस टाइम। तो ये बन के तैयार हुआ था। इसकी 1732 में ये बाजीराव प्रथम, पेशवा बाजीराव प्रथम ने इसको बनाया था। इसको यहाँ एक जो है ऐतिहासिक महल, पैलेस जिसको बोलते थे, और मराठा साम्राज्य के जो पेशवाज होते थे उनका ये जो फंक्शन कॉम्प्लेक्स था, पैलेस जिसको बोलते हैं। इस शनिवार वाड़ा की जो कुछ विशेषताएं हैं, इसमें सबसे पहले तो 5 दरवाजे हैं इसमें, जो दिल्ली दरवाज़ा है, मस्तानी दरवाज़ा है, खिड़की दरवाज़ा, गणेश दरवाज़ा और झंपल दरवाज़ा, ऐसे दरवाजे हैं इसके। नारायण दरवाज़ा तो मेन। और जो ये किले के ऊपर देखो आप, खिड़की दिख रही होगी, यहाँ से बाहर जो गेट के बाहर का रास्ता है, जहाँ पे ये फ्लैग्स वगैरह लगा रखे हैं, यहाँ से पूरा दिखता है। लेकिन ऊंचाई काफ़ी है इसकी, यहाँ से जो फोर्ट की हाइट से बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ से खिड़कियाँ हैं, और ताकि बाहर फोर्ट है, किला है, तो ऑब्वियसली ये सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्व रखता था। तो यहाँ पर अभी किसी ऐसे दुश्मनों की एक्टिविटीज़ पे नज़र रखने का ये वाच टावर जिसको बोलते हैं, नज़र रखने के स्थान होते थे इसमें। जगह जगह पे आप आगे भी देखेंगे खिड़कियाँ बनी हुई, जिससे आप वो उसके किले के बाहर देख सकते थे कि कोई दुश्मन उनकी तरफ आक्रमण की तरफ तो नहीं आ रहा। क्योंकि उस ज़माने में राजा महाराजा होते थे, तो ये था, ये मराठा शासन काल था, मराठा शासक हुआ करते थे। मराठा एम्परर बोलते हैं इसको, मराठा एम्पायर। इसकी देखिए ये छत इतनी पक्की है कि ये इतनी मजबूत लकड़ी से बनाई गई है कि अभी तक भी बिल्कुल इस पर कोई खरोंच तक नहीं आई है। और जो इसकी बनावट है, जो इसके जो कंस्ट्रक्शन में पत्थर लगे हैं, इतने बड़े बड़े पत्थर लगे हैं कि वह बहुत बड़े बड़े, और उन पर तराशी कर रखी है, बहुत अच्छे डिजाइन से बना रखे हैं पत्थर बड़े बड़े, और उनमें कटिंग कर रखी है, उसमें एम्ब्रॉयडरी टाइप की जैसे कटिंग होती है, उनको ट्रिम कर रखा है पत्थरों पे।
डिजाइन बना रखे हैं, तो बहुत अच्छा बना रखा है और इसकी देखने में सुंदरता बहुत ही अच्छी है। ये शुरुआत में 7 मंजिला था, लेकिन 18वीं और 19वीं सदी में कुछ मिलिट्री अटैक्स के द्वारा इसको बर्बाद कर दिया गया था, जो कि अब एक हल्का सा एक ग्राउंड फ्लोर टाइप में और एक अवशेष के रूप में रहता है। लेकिन इसको सजाया गया है, तो उसके अवशेष के रूप में लोग इसको देखने आते हैं कि मराठा शासन काल में कैसा कैसा हुआ करता था। तो अब तो सिर्फ ये अवशेष के रूप में, लेकिन फिर भी इसको दर्शनीय स्थल है, इसको विजिट के लिए लोग आते रहते हैं और बड़ा आनंद उठाते हैं। और ये शनिवारवाड़ के अंदर ना बहुत सारे पेड़ पौधे बहुत अच्छे लगा रखे हैं, घास वगैरह भी काफ़ी हो रखी है, तो इससे वातावरण काफ़ी संतुलित रहता है यहाँ पर। और ये देखिए, ये रास्ता है, सीढ़ियाँ हैं, दरवाज़ा है, मेन दरवाजा, ये दरवाज़ा और ये खिड़की, सीढ़ियों के रास्ते आप ऊपर किले के ऊपर चढ़ सकते हैं। और किले के चारों तरफ ऐसे बाउंड्री बनी हुई है और उसके ऊपर फुटपाथ, मतलब चलने की जगह है, वॉक वॉक फुटपाथ बना, वॉक ओवर, तो उसके ऊपर आप चारों तरफ कोने कोने में जा सकते हैं और देख सकते हैं साइड साइड में। तो ये जो साइड में देख सकते हैं आप, तो उसके चारों तरफ भी गेट, जो किले के बाहर जो दीवार है उसके बाहर भी चारों तरफ चार दीवारी कर रखी है और उसमें लोहे के एंगल लगा रखे हैं, इलाके को कवर कर रखा है। ये देखो, आपको खिड़की नज़र आ रही होगी, ये दुश्मनों के ऊपर नज़र रखने का एक जरिया होता था। उसके रास्ते आप खिड़की के रास्ते दुश्मनों पे नज़र रख सकते थे, या फिर ज़रूरत पड़ी तो आप उससे गोले वगैरह दाग सकते थे या फायर कर सकते थे। तो ये होता है किले का मतलब। और बाकी ये मैं बोला था कि आपको, चलिए, पेड़ पौधे बहुत बड़े बड़े हैं यहाँ, तो मौसम बहुत अच्छा रहता है इसके अंदर, ठंडा रहता है, कितनी धूप भी होती है इसके अंदर ठंडक रहती है। और शनिवार बाड़ा फोर्ट के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें भी है, जैसे वहाँ पे पानी का जो एक कुआं टाइप का है, रिजर्वायर जिसको बोलते हैं, अंडरग्राउंड, उसमें बोलते थे कि जब पेशवाज लोग वहाँ पे रहते थे तो उसमें रहट से पानी निकलता था, तो वो उसी तालाब में इकट्ठा होता रहता था। और यहाँ पे बीच बीच में लिखा हो कि रेजिडेंस ऑफ माधवराव पेशवा, रेजिडेंट ऑफ सदाशिवराव बाजीराव, तो ऐसे करके यहाँ पे बहुत सारे बोर्ड्स लगा रखे हैं। ये किले के बाहर उस साइड भी देखो, इस टाइप के महल हैं, पैलेस टाइप के। वो तो ट्री है, उसको ऐसा दिखता है साइड। हाँ ऐसे रख, देख देख। और क्योंकि ये पुणे सिटी का मेन सिटी की जगह पे स्थित है, तो इसकी वजह से यहाँ पर बहुत सारे, आगे पीछे बहुत सारे मंदिर वगैरह बने हैं। इसके आगे लाल महल भी है, महाराष्ट्र जो मराठा शासक थे उनका ये लाल महल भी सामने है, इसको भी आप विजिट कर सकते हैं। और बाहर बहुत चारों तरफ काफ़ी मंदिर वगैरह हैं, घूमने के लिए बहुत लोग आते हैं यहाँ पे। ये जो शनिवार बाड़ा के अंदर जो कुछ खास खास चीज़ें हैं उसके बारे में बताता हूँ कि इसके अंदर एक जो है हजारी करांजी जो है, जो कमल के शेप में फाउंटेन है, और बहुत अच्छा लगता है जब वो चलाते हैं उसको, तो बहुत सुंदरता बढ़ा देता है। उसके बाद इसके अंदर आने के तो 5 दरवाजे हैं, 5 गेट्स हैं। और आपने आगे देखा होगा जो इन फ्रंट में शनिवार बाड़ा के गेट के बाहर जहाँ पे एक बहुत बड़ा नेशनल फ्लैग भी लगा हुआ है, वहाँ पे इसके पेशवा महाराज पेशवा बाजीराव प्रथम का स्टेचू भी लगा हुआ है, जो घोड़े के ऊपर सवार है। और बाकी यहाँ पर जो होता है, डेली एक शो होता है, लाइट एंड म्यूजिक शो होता है, जो 55 मिनट का होता है, जो मराठी और इंग्लिश दोनों में रखते हैं, जिसका 6:30 से 8:30 बजे तक का टाइम है, जिसका टिकट 6:30 बजे तक मिलता है। और जो नॉर्मल विजिट का टाइम है वो 6:30 बजे क्लोज हो जाता है, उसके बाद लाइट शो शुरू हो जाता है। और जो ये इलाका है, जो फोर्ट का इलाका, ये
625 एकड़ लैंड में बस बना हुआ है और काफ़ी अच्छा साफ़ सुथरा इलाका है। घूमने के लिए वीकेंड्स वगैरह वगैरह में भी आते हैं। वैसे लोग डेली आते हैं यहाँ पे, क्योंकि सिटी में है, मेन सिटी के बीच में है, तो यहाँ पे लोग आते जाते रहते हैं। बाकी यहाँ पर आने के लिए पूना से तो, पूना में तो है ही है, रेलवे स्टेशन से तो 3-4 किलोमीटर ही है, लेकिन बॉम्बे से भी 148 किलोमीटर की डिस्टेंस पे है। इसलिए आदमी कैब करके या फिर ट्रेन से या फिर बस से आराम से आदमी 3-4 घंटे में यहाँ पे आराम से पहुँच सकता है और अपना विजिट कर सकता है। तो बहुत अच्छी जगह है। और मैंने तो ये, और यहाँ पर बाजीराव मस्तानी फिल्म की भी शूटिंग हुई थी, जो आपने देखी होगी। बहुत ही सुंदर फिल्म, बहुत ही हिट हुई थी पिक्चर। और बाकी आपने देखी थी, आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखना आपको ये कैसा लगा। पुणे का शनिवार बाड़ा फोर्ट बहुत ही सुंदर लगा मुझे तो। आप ज़रूर अपने कमेंट सेक्शन में लिखना। और जो मेरे चैनल पे नए हैं, ज़रा प्लीज़ ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और हो सके तो शेयर कर देना। आज का ब्लॉग यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं किसी और ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद, जय उत्तराखंड। थैंक यू।